डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है जी। बेटा आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम मोहम्मद बाकर है, ये मेरा सेकंड टॉप रो का टेस्ट है। सेकंड टेस्ट है। अच्छा बेटा, एक क्वेश्चन आपसे पूछना है। आप मुझे बताएं कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में बनी हुई फाइल को क्या कहा जाता है? बुक या शीट कहते हैं। बुक या शीट कहते हैं। शाबाश, वेरी गुड। ठीक है बेटा, लिखना स्टार्ट कर दें। वेरी गुड, शाबाश। एक दफ़ा आप इसको लिखेंगे। बच्चों आप देंगे अगली दफ़ा टेस्ट? गुड गुड गुड, शाबाश। यस बेटा, एक सेकंड। स्कोर है बेटा 42 स्कोर है। तो आपका जो है वो 40 से ऊपर और 50 से कम। तो बाकी बेटा इस हिसाब से आपको जो है 25 में से 20 नंबर दिए जा रहे हैं। ठीक है, यही बनते हैं ना डायमीटर के हिसाब से। चलें जी, थैंक यू बहुत शुक्रिया।